Today we will start chapter 14, that is line segment. And in this first we will learn what is a line segment. For this, what will we do? We will take two points A and B. From A to B, there are so many ways to reach from A to B, or you can say B to A. A से B तक जाने के लिए काफ़ी सारे वेज हो सकते हैं, यहाँ से या यहाँ से. अब इधर से इधर A से B जाने तक ये सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है. द शॉर्टेस्ट ट्रैक फ्रॉम A टू B इज नोन एज लाइन सेगमेंट. सो व्हाट विल बी द लाइन सेगमेंट? The shortest track means the shortest distance between A to B is known as line segment. मीन्स अगर हम यहाँ ए से बी पे इस तरह से भी जा रहे हैं और यहाँ से भी, लेकिन ये क्या है? लॉन्ग डिस्टेंस है. ये स्ट्रेट भी नहीं है, लेकिन जो स्ट्रेट डिस्टेंस है, स्ट्रेट द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस एंड ऑल्सो स्ट्रेट मीन्स द स्ट्रेट लाइन एंड यू कैन से द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन ए एंड बी इज नोन एज लाइन सेगमेंट. एंड इट हैज़ two end point, that is A and B. Now in we will do exercise 14.1. in this exercise, first question is, how many line segments are there in each figure? It means ki humne is question mein ye batana hai ki इस जो हमें फिगर्स गिवन है उसमें कितनी लाइन सेगमेंट्स हैं. हमने लाइन नंबर ऑफ लाइन सेगमेंट्स बतानी है, लेकिन ये नहीं बताना कि लाइन सेगमेंट्स का क्या नाम है. अब इस फिगर में ए बी सी डी में ए से बी तक दिस इज़ वन लाइन सेगमेंट, सेकंड इज़ बी सी, थर्ड इज़ सी डी एंड फोर्थ इज़ डी ए. सो देयर विल बी फोर लाइन सेगमेंट्स in this figure. There will be four line segments. Similarly in B second part there is also four parts, because one is AB, next is BC, then CD and DA. Now there are how many line segments? Four line segments. And in third part, which figure is given? Triangle. And there are how many line segments? Three. Because in triangle, there are three line segments. First is AB, BC, and CA. So in this figure, there will be how many line segments? Three line segments. And in part four, there is how many line segments? This is point A, this is B, C, this is D, and this is E, and this point is F. Now find how many lagging segments are there. First is AB, second is BC, then CD, DE, EF, and F. ए. जब इन फिगर्स में हम लाइन सेगमेंट्स काउंट करते हैं, जहाँ से हमने स्टार्ट करी होती है, जिस पॉइंट से, उसी एंड पॉइंट तक कहा के हम फिनिश करते हैं. अब इसमें कितनी लाइन सेगमेंट्स आ गई? एक, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स. मीन्स इन दिस फिगर देर आर हाउ मेनी लाइन सेगमेंट्स? सिक्स लाइन सेगमेंट्स. नाउ इन पार्ट फिफ्थ, there will be how many line segments? Should we count? First is AB, 1, 2, 3, 4,
5, 6. In this figure, there is also 6 line segments. And in sixth part, there are how many line segments? 1, 2, 3, and 4. In sixth part, there are 4 line segments. So, what we come to know in this exercise, that line segment is a straight line between 2 points. So, this was the exercise 14.1. And in next exercise, what will we do? We will compare the line segments. What will we do? We will compare the line segments. हम comparison में ये देखनेंगे कि कौन सी line long है और कौन सी short है. So for this, for the comparison of line segment, comparing line segments, to compare the line segments means which line is greater or smaller without scale. How can we come to know that the which line is greater in between without using scale? We can find it, compare it with divider. That will be in your geometry box. You have seen, this is known as divider. It has 2 points, right? It has 2 points, and by using this we will come to know that which line is long and which line is shorter. What will we do? We will suppose we have to find the distance, or we have to find the length of this line and this line. This is AB line segment and this is CD line segment, and we have to compare it. So for this, what will we do? We will put the one point of the divider and second point on the other, and we will use it on the another line, that is CD. Now if we will, we have already opened it for A and B. For C and D, what will we do? First we put the point of the divider on the point C, then put on the in this line. If this second point is before D, then it means this line is greater than AB, means AB is shorter than CD. Suppose if first we put it here CD and after that we put on the AB, then what we come to know? That the point A we put at here, and for this what will we see? That this second point is beyond B, means AB is smaller than CD. Now how do we measure the line segments with scale? This is the right method to measure the line segment with scale. Do you know scale? This is also in your geometry box. There are division of the mark, that is division between these two mark is in centimeter. जो दो mark जो mark होते हैं इनके बीच का gap जो होता है वो centimeters में होता है, और बीच में जो small division होते हैं एक scale के अंदर 1 centimeter में 10 divisions होते हैं, और वो 1 centimeter किसके equal हो जाता है? 10 millimeter के equal हो जाता है. और जब हमने स्केल से मेज़र करना होता है तो हम पॉइंट का जो कहाँ से यूज़ करते हैं, हम स्केल का ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं. कहाँ से स्टार्ट करते हैं? ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं. अगर हमने इस लाइन को सपोज मेज़र किया इससे स्केल से,
अब इसकी लेंथ आई 28 सेंटीमीटर. सेम इन सेकेंड केस वी ऑल्सो स्टार्ट फ्रॉम द जीरो एंड वी विल पुट इट एंड वट विल कम टू नो दैट सी डी द लेंथ ऑफ सी डी इज 30 सेंटीमीटर. When we use it from zero. Suppose in your scale, the zeros is erased, means zero नहीं है, scale टूट गया है या उसमें erase हो गया है, side से scale घिस गया है, तो broken है आपका scale. तो आप जिस point से start करोगे, suppose आपने ज़ीरो से स्टार्ट ना करके कहीं और से स्टार्ट कर दिया, मान लो थ्री से स्टार्ट करा आपने, अगर आपने सपोज थ्री से स्टार्ट करा, यहाँ पर थ्री पुट किया और यहाँ पर कितना आएगा 31, तो आपने 31 में से थ्री माइनस कर देना है तो भी कितना आ जाएगा 28 सेंटीमीटर. इन एक्सरसाइज 14.2 फर्स्ट क्वेश्चन is find the length of the line segments. For this exercise 14.2 first question जो आपकी book में दिया हुआ होगा उसके लिए तीन different line segments draw किए हुए हैं, आपने अपने scale से उनकी length को measure करना है. और second question मैं यहाँ आपको बता रही हूँ, second what is this, measure the line segments of the following figures. जो नीचे figures दी हुई हैं आपने इसकी line segment को measure करना है and verify the opposite edges of each shape are of equal length. Means हमने ये verify करना है जो figure की opposite sides हैं, ये opposite sides हैं, जब हम measure करेंगे हमने ये verify करना है कि opposite जो sides हैं edge या sides means हर एक shape की क्या है equal length की हैं. तो इसके लिए फर्स्ट के लिए आप क्या करोगे, जो शेप्स गिवन हैं अपने स्केल से पहले तो सारी लेंथ को मेज़र करोगे, ए बी बी सी सी डी एंड डी ए, आप इन चारों की लेंथ को मेज़र करोगे, वो आप लिखोगे. मान लो ए बी की लेंथ आई 4 सेंटीमीटर, बी सी की भी लेंथ कितनी आई 4 सेंटीमीटर, आपने इस तरह से सबकी लेंथ मेज़र करनी है और फिर आपने देखना है कि अपोजिट साइड्स की लेंथ इक्वल है या नहीं है. तो आपने लास्ट में क्या लिख के दिखाना है, अगर इसकी भी 4 सेंटीमीटर है, ये भी 4 है, इसकी लेंथ भी 4 सेंटीमीटर आई है, तो हमने इसमें क्या देखा कि इसकी अपोजिट साइड ए बी के अपोजिट कौन सी है सी डी और बी सी के अपोजिट कौन सी है डी ए, ये इसके इक्वल है या नहीं है. तो इसमें सारी ही 4 हैं तो ये सारी क्या होंगी, इसमें अपोजिट साइड्स एक दूसरे के क्या होंगी इक्वल होंगी. इसी तरह से आपने सेकंड पार्ट में करना है, ए बी की लेंथ मेज़र करनी है, बी सी की, सी डी की और डी ई डी ए की. अब आपने देखना है ए बी की लेंथ सी डी के इक्वल है, क्या बी सी की लेंथ ए डी के इक्वल है. और सेम इसी क्वेश्चन में भी थर्ड पार्ट में भी यही करना है आपने, इनकी क्या मेज़र करनी है, लेंथ मेज़र करनी है और अपोजिट साइड्स को देखना है कि वो इक्वल हैं या नहीं है. और क्वेश्चन नंबर 3 में आपकी बुक में क्या गिवन है, डिफरेंट टाइप्स की अलग अलग लेंथ की लाइन सेगमेंट्स मेज़रमेंट दे रखी है और आपने उनकी लाइन सेगमेंट ड्रॉ करनी है. मींस अगर आपको थर्ड क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ड्रॉ द लाइन सेगमेंट्स और लाइन सेगमेंट्स आपको अलग अलग मेज़रमेंट गिवन है, अगर आपके पास मेज़रमेंट गिवन है 7 सेंटीमीटर और आपने वो लाइन ड्रॉ करनी है, उसके लिए आप क्या करोगे, अभी बताया था जैसे लाइन सेगमेंट को मेज़र करा था वैसे ही आपने लाइन सेगमेंट को ड्रॉ करना है. हाउ यू विल ड्रॉ इट, आपने स्केल रखना है अपनी नोटबुक पे और कितनी गिवन है 7 सेंटीमीटर. आप स्केल के मैंने आपको बोला था कहाँ से स्टार्ट करोगे, आप ज़ीरो से. अगर स्केल पे जो ज़ीरो पॉइंट है वहाँ से आप स्टार्ट करोगे और कहाँ तक ड्रॉ करनी है हमने 7 सेंटीमीटर. अगर आपने सपोज स्केल को ऐसे स्ट्रेट रखा और यहाँ से ज़ीरो पॉइंट स्टार्ट है, यहाँ 1 है, 2, 3,
4, 5, this is 6 and this is 7, 8. और ये सारे सेंटीमीटर में हैं. अब आपने जब स्केल रखा नोटबुक पे, तो आपने यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट करके लाइन ड्रॉ करनी है. कितनी लेंथ की ड्रॉ करनी है? 7 सेंटीमीटर की. आप लाइन ड्रॉ करोगे, स्केल को रिमूव कर दोगे, उसके बाद इस पे मार्क कर दोगे ए, यहाँ बी, और इसके ऊपर लिख दोगे 7 सेंटीमीटर. इस तरह से थर्ड क्वेश्चन में डिफरेंट टाइप्स की डिफरेंट मेजरमेंट गिवन है और आपने वो लाइन सेगमेंट ड्रॉ करनी है.